राम राम दोस्तों आज की वीडियो में बात करें टोरेक्स कफ सिरप के बारे में, जो कि बलगम वाली खांसी को ठीक करने के साथ साथ और भी अनेकों प्रकार की खांसी की समस्या को ठीक करने में यूज कराया जाता है। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपको एलर्जी के कारण खांसी है या फिर आपको जो है सर्दी जुकाम की समस्या हो जाती है, नज़ले की समस्या हो जाती है और आंख से पानी गिर रहा है, गले में जो है खुजली हो रही है, बार बार छींक आ रही है, तो उसको भी ठीक करने के लिए, खांसी की हर प्रकार की समस्या को ठीक करने के लिए, एलर्जी की समस्या को ठीक करने में यह टोरेक्स कफ सिरप जो बहुत ही अच्छा वर्क करता है। उसका जो बहुत ही अच्छा रिजल्ट भी हमें देखने को मिलता है। इस सिरप को जो है एडल्ट व्यक्ति को दिन भर में 10 ml सुबह, 10 ml शाम इस्तेमाल कराया जाता है। और अधिक जानकारी के लिए आप चाहते हो डॉक्टर से भी कंसल्ट कर सकते हैं। और अब आज के लिए बस इतना ही। ऐसे ही दवा की नई नई जानकारी के लिए आप जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइकन को प्रेस कर लें। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले दिन अगले दवा के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।